नमस्कार मित्रों, मेरे चैनल पर है आपका स्वागत। मिलेगा यहाँ कॉमेडी का तड़का, टेंशन मुक्त राहत। कृपया बारीकी से ध्यान दीजिए। आज का कंटेंट प्रमोशन पर आधारित है। नाम बदल जाने से भी आज के इस दौर में प्रमोशन या विकास मानकर सब्र कर लेते हैं। यदि कोई पुराना नाम हो उसको भी चेंज करके रेंज बढ़ जाए तो यह भी प्रमोशन के अधीन आएगा। हेयर कटिंग सैलून को आज हेयर केयर हॉस्पिटल के नाम से प्रचलित हो रहा है। बच्चा बड़ा होता है तो उसका भी प्रमोशन हो रहा है, विकास हो रहा है, ऐसा मान रहे हैं। और क्या क्या प्रमोशन के अधीन आएगा यह तो पूरी वीडियो देखने के बाद पता चलेगा। यदि कंटेंट पसंद आए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एक सवाल, मैं प्रतिदिन शाम को 7:30 बजे यूट्यूब पर अपना वीडियो अपलोड करता हूं। आप लोग उस समय मेरे चैनल पर आ जाते हैं, इसके लिए दिल से आभार। कंटेंट जो देखेंगे सुनेंगे उसका टाइटल है सर्दी खांसी का प्रमोशन। मेरे बड़े भैया जहमत लाल जहाँ काम करते हैं, एक लंबे अरसे के बाद उनका प्रमोशन हुआ है। सबने बधाई दिया, मैं भी उनको बधाई दिया और खुशी से अपने बाहों में जकड़ लिया। जो जहाँ जिस क्षेत्र जिस लाइन में है, प्रमोशन पाने का अधिकार है। जैसे कोई बच्चा वक्त के साथ बड़ा होते जाता है तो समझिए उसका भी विकास हो रहा है। आप इस विकास को दूसरे शब्दों में प्रमोशन कह सकते हैं। आज के इस दौर में नाम बदलने को ही विकास मान लिया गया है। आज इस तरह के विकास का एक नया खोज हुआ है, इजाद हुआ है। देशवासी इसको प्रसाद के रूप में ग्रहण कर रहे हैं। जो इसके विरुद्ध है उनसे फरियाद है कि इस याद को आप लोग विकास का दर्जा क्यों नहीं देते। मैं कुछ दिन पहले अपने शहर के कॉलोनी में तकरीबन 1 साल के बाद आना नसीब हुआ। यहाँ अपना घर है क्योंकि मेरा दाना पानी यहाँ से हमेशा उठते रहता है। सरकारी नौकरी में है, इसलिए तकरीबन 3 साल के बाद तबादला का हमला होते रहता है। मेरे कॉलोनी के समीप ही एक दीप सैलून था। मैं दाढ़ी खजुआते हुए उस सैलून में घुस जाया करता था, क्योंकि यह स्वाभाविक है। सैलून देखेगा तो बाल दाढ़ी पर बरबर से हाथ चला जाता है। जैसे मिठाई के दुकान पर पहुँचते ही जी ललच जाता है, भीतर भीतर मन खाने के लिए मचलने लगता है। मैं शीघ्र ही उस सैलून के पास पहुँच गया। बेहतरीन साज सज्जा में लिखा था प्रो दीप हेयर स्टाइल हॉस्पिटल। मैं देखकर भौचक हो गया। मन ही मन कहा, बंदे ने तरक्की किया है, सैलून से हेयर केयर हॉस्पिटल बना दिया। तभी वह कांच के दरवाज़ा खोलकर बाहर आया। मुझे पहचानता था। देखते ही अभिवादन किया और पूछ दिया, बहुत दिनों के बाद आए हो अंकल। 1 साल पहले आपका हजामत बनाया था, आइए आज भी हजामत बना दूं। मैंने कहा, यह हॉस्पिटल कैसे खोल लिया हेयर स्टाइल का। मेरी बातें सुनकर उसने हंसते हुए कहा, अंकल यह वही सैलून है, सिर्फ नाम का प्रमोशन हो गया है। मैं चौंकते हुए बोला, नाम का प्रमोशन। मेरी बातों को सुनकर हंसते हुए कहा, अंकल पहले महिलाओं के लिए ब्यूटी पार्लर होता था, अब तरह तरह के नामों से जाना जाता है। पुराना नाम घिस कर प्रभावहीन हो गया है, अब उसका नया नाम कहीं कहीं महिला गैरेज तक रख दिया है। विज्ञापन में लिख दिया जाता है, हमारे यहाँ खटारा से खटारा को टंच बना देते हैं या टंच बना कर भेजते हैं। एक बार पधारिए, मात्र मेरे साथ गैराज में 2 घंटा गुजारिए, बदल जाएगा आपका नज़रिए। मैं अपना हजामत बनवा कर निकल गया। सारे रास्ते यही सोच रहा है,
आज नाम बदलने का प्रचलन जोर शोर से चल रहा है। वक्त के साथ बदलते रहने से विकास के पथ पर बढ़ते रहना है, ये तो अच्छी आगाज है। मुझे याद आया, अभी हाल फिलहाल अपने बुलंदी का झंडा गाड़ कुमारी कोरोना का आगमन हुआ है। जैसे ही कुमारी कोरोना का आगमन हुआ, यहाँ का माहौल, यहाँ का परिवेश बदल सा गया है। शंका आशंका के बादल कुछ अधिक मंडराने लगा है। भय के साम्राज्य का प्रमोशन छाने लगा है। अभी 2-3 दिन से बदलते मौसम और भीगने से मुझे सर्दी खांसी हो गया है। जब दवा लेकर घर आ रहा था तो चलते चलते डॉक्टर ने कहा, यदि 2-3 दिन में ठीक नहीं हुआ तो इसके लिए टेस्ट कराना पड़ेगा। मैं रुक कर कहा, क्या चीज़ का टेस्ट कराना पड़ेगा सर? क्योंकि सर्दी खांसी के अगले प्रमोशन या अगले स्टेप को कोरोना के नाम से जाना जाता है। सर्दी खांसी का प्रमोशन यानी कोरोना टेस्ट। कंटेंट समाप्त हुआ। एक बेहद ज़रूरी सुझाव, आप पर किसी प्रकार का नहीं है दबाव। आपका और मेरा बना रहे मधुर व्यवहार, तो इस कॉलम को कीजिए पूरा, क्योंकि लाइक सब्सक्राइब किए बिना संबंध रह जाता है अधूरा। लाइक सब्सक्राइब करके कीजिए इसको पूरा। एक बार फिर से आप सभी को तहे दिल से नमस्कार। मेरे चैनल को देते रहिए भरपूर प्यार।